आराध्या, ये शायरी आपके लिए है। तेरे इश्क में है मेरी ज़िंदगी का मकसद, तेरी मोहब्बत में है मेरी खुशी का असर। तू ही है मेरी हर सुबह की पहली दुआ, तू ही है मेरी ज़िंदगी का एक प्यारा सा ख्वाब। तेरी मोहब्बत में है मेरी ज़िंदगी का रंग, तेरी बाहों में है मेरी खुशियों का संग। तू ही है मेरी हर खुशी की पहचान, तू ही है मेरी ज़िंदगी का एक अनमोल अरमान, तू ही है मेरी ज़िंदगी का एक अरमान।